एक रात अचानक आसमान में चांद बहुत ज्यादा चमकने लगा। उसकी रोशनी इतनी तेज हो गई कि पूरा मैदान सफेद रोशनी से भर गया। तभी आसमान से एक छोटा सा चमकता हुआ बीज धीरे धीरे नीचे गिरा और मैदान के बीच आकर रुक गया। वह बीज चांदी की तरह चमक रहा था और हल्की धड़कन जैसी आवाज कर रहा था। सुबह गांव वाले उसे देखने आए। कोई बोला यह चांद का आशीर्वाद है, कोई बोला यह कोई रहस्यमयी चीज है। डर के कारण गांव वालों ने उस बीज को मैदान से उठाकर गांव से दूर पहाड़ी के पास रख दिया। कुछ दिनों बाद उस बीज से एक छोटा सा चमकदार पौधा निकल आया। उसके पत्ते चांदी जैसे चमकते थे और रात में उससे हल्की चांदनी फैलती थी। समय बीता और अचानक गांव में अजीब अंधेरा छा गया। कई दिनों तक सूरज ठीक से नहीं निकला। खेतों की फसल कमजोर पड़ने लगी और लोग परेशान हो गए। तभी एक रात वही चांदी जैसा पौधा तेज चमकने लगा। उसकी शाखाओं से एक अद्भुत प्रकाश पक्षी निकला। उसके पंख चांदनी जैसे चमक रहे थे। वह पक्षी गांव के ऊपर उड़ने लगा। जहाँ जहाँ उसकी रोशनी पड़ी वहाँ अंधेरा हटने लगा। खेत फिर हरे हो गए, रास्ते रोशन हो गए और गांव में खुशी लौट आई। गांव वालों को समझ आया जिसे उन्होंने डर से दूर कर दिया था वही उनकी मदद करने आया था। लेकिन वह प्रकाश पक्षी आसमान में उड़ गया क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया था।